आप लोग को भी जो कुछ मन में हो, जो भी हो रहा ना हो रहा, कैसो भी हो, आप मान लीजिए आपको दोबारा फिर बाबा का दर्शन आप पूरा हो जाएगा, तो उनका आभार प्रकट करने आना ही पड़ेगा। यहाँ पे प्रसाद की दुकान है भैया जी, क्या क्या मिलता है यहाँ पे? यहाँ पे फूल है, माला है, दीपक है, लौंग है, धूपबत्ती है, अगरबत्ती है, बिस्कुट है, टॉफी है। बाबा के श्रृंगार का सारा उपलब्ध है। वाइन छोड़ के, वाइन और मीट छोड़ के बाकी जड़ता यहाँ सब कुछ है। जी जी। नमस्कार दोस्तों, हर हर महादेव। आज हम हैं कैसरबाग लखनऊ में, आए हैं आपको बाबा बटुक भैरव मंदिर में दर्शन करवाने और दिखाएंगे। यहाँ पे अभी शाम का समय है, लगभग 6 बजने वाला है। थोड़ी देर में यहाँ पे आरती होगी और हम आपको आरती दिखाएंगे, दर्शन कराएंगे। तो आइए चलते हैं बटुक भैरव मंदिर। ये कोई मामूली पत्थरों में नहीं है, ये पूर्वजों से सालों से चला आ रहा है। यह पत्थर है, ऐसी मान्यता प्राप्त होती है जिसकी मनोकामना पूरी होने की संभावना होती है या मनोकामना के लिए दृढ़ संकल्प करता है, ये पत्थर आपे आप उठ जाता है। और अगर मनोकामना पूरी करने वाली नहीं है तो इसको हिलाने से भी ये पत्थर हिलता नहीं था, ऐसी मान्यता है इस पत्थर में। बरनदेव और पीपल का वृक्ष है ये लोगों की मानता है कि 100-150 साल पहले इसमें जो हरा पत्ता है इस समय, उस समय सफ़ेद पत्ता हुआ करता था। और ऐसा मानता है कि इसमें बाबा साहब का आशीर्वाद था, जिस वजह से ये एक ही वृक्ष था जिसमें सफ़ेद पत्ते निकलते थे। ये जो मंदिर देख रहे हैं, इसमें यहाँ के जो महंत हैं जिंदा समाधि लिए थे, उन्हीं की स्मृति में ये मंदिर का स्वरूप तैयार किया है जो अब इस रूप में दिख रहा है। आज भी लोग यहाँ पे बाबा साहब के चरण छूकर अपनी भावनाओं का और अपनी भक्ति का प्रदर्शन बाबा साहब के चरणों में करते हैं। है काली जी की है, ये भी एक सिद्ध पीठ है। ये गुरु महाराज की पूर्वज लोगों ने इसकी स्थापना की और यहाँ पे तंत्र मंत्र का अच्छा खासा मतलब कि सिद्ध किया जाता था। तंत्र मंत्र की विद्याएं जो होती थी, ये जो इसमें बेल नज़र आ रही है, पीपल के पत्ते नज़र आ रहे हैं, इसमें इस मंदिर के महंतों का है जो इनके पूर्वज 2-2.5 सालों से 100 सालों से इनके पूर्वज थे, जो इनके नाम इसमें लिखे हुए हैं। वंशावली है जो। हम हैं मंदिर की महंत पूजनीय बीना गिरी जी के साथ और जानेंगे मंदिर के महात्म्य के बारे में। माता जी, कुछ मंदिर के विषय में बताएं आप। अरे बाबा तो पूरा समझो, जो आप सोच के जाइए बाबा माने कि पूरा करते हैं। ये मतलब कि जो भी आपका मन में हो, माने आप पूरा करेंगे तो पूरा सिद्ध है, समझो जो भी सिद्ध स्थान है। ये 500 साल पुराना है ये मंदिर।
पहले गुरुजी थे, उसके बाद 8 साल से हम देख रहे हैं। पहले तो बीच में थोड़ा सा, अब थोड़ा लाइन गुरुजी का आशीर्वाद फिर मैंने पकड़ रहा है। माता जी, मंदिर की स्थापना के विषय में किसके द्वारा हुई, कब हुई कुछ? ये तो कुछ अपने आप से प्रकट हुए, इसका तो कोई नहीं स्वयं पता। हुए। हाँ स्वयं, स्वयं। हाँ स्वयं। और मंदिर का इतिहास, मतलब स्थापना, मंदिर का मतलब सौंदर्यीकरण या जो ये गुरुजी ने सब, मैंने जब से बता तो रहे हैं ना, राजू बता रहे, गुरुजी ने ही सब कराना शुरू किए। अब पिछले साल सब पत्थर वत्थर सब लगवाए बाबा के मान। गुरुजी महाराज की देख रेख में जी जी जो मंदिर का वर्तमान स्वरूप है जी वो निखर के आया हुआ है। और ऐसी मान्यता प्राप्त है इस मंदिर में कि ये नवाबों के ज़माने से ये चला आ रहा है। जो अब तक का जो मेन इतिहास में है, जी जी करीब लगभग 150-200 साल के आसपास का जो है, नवाबों के ज़माने से ये मंदिर की स्थापना, मतलब कि उनकी मनोकामना जो पूरी हुई नवाबों का है, उनके परिवारों का या आसपास के क्षेत्र का, तो उन्हीं की मतलब सिद्ध के कारण ये नवाबों द्वारा प्रदान की गई थी, जिसकी देख रेख माता जी करती हैं। और इसका संचालक गुरुजी महाराज करीब हमारे सामने से करीब 91-92 से करते चले आ रहे थे। उनके बाद से माता जी कर रही हैं। और इन्हीं की देख रेख से हर साल भादों के आखिरी इतवार को मेला होता है। बाबा साहब की अष्टमी होती है। अभी 16 नवंबर हो गया जयंती, बहुत भव्य हुआ बाबा का। यहाँ पे ऐसा भी पता चला वार्षिक आयोजन होता है मेले का। हाँ मेला, हाँ वार्षिक भादों के आखिरी इतवार को। भादों के अच्छा, भादों के आखिरी इतवार को यहाँ पे भव्य मेला होता है। एक ज़माने में ये होता था, पूरे लखनऊ क्षेत्र का, ये शहर में मेला बहुत प्रसिद्ध था। अब पब्लिक हो गई है, तरफ वजह से थोड़ा अब क्षेत्रीय मेला के रूप में है, लेकिन फिर भी मान्यता प्राप्त है इस मेले में। यहाँ पे मैंने देखा कई राजनीतिक और IAS IPS और आए न्यायिक VIP अभी तो 16 तक सारे सब VIP थे, सब एक से एक VIP थे, वो सब यहाँ पे ऐसे बैठे थे। सारे लोग यहाँ पे दर्शनार्थ आते हैं। ऐसा मान्यता प्राप्त है कि जो भैरव बाबा जी हैं, पुलिस अधिकारियों के कोतवाल कहलाते हैं, जजों के अधिकारी कहलाते हैं, पुलिस, और वकील, IAS PCS जज, फिल्म अभिनेता, सभी लोग आते हैं यहाँ पे दर्शन करने। आपकी स्मृति में कोई ऐसा वाकया हुआ हो जब कोई इंसिडेंट ऐसा किसी के साथ हुआ हो बड़े? हाँ, ये नेताओं की बात में यह है कि एक ज़माने में जब उत्तराखंड विभाजित नहीं हुआ था, तो उनके एक कांग्रेस के नेता आया करते, नाम नहीं लूँगा उनका, जी जी तो यूथ कांग्रेस में अध्यक्ष पद पे थे वो, और उनको पद से हटाया जा रहा था। तो उन्होंने यहाँ पे अपना आया, पूजा पाठ की, हवन किया। तो आगे चलकर जब उत्तराखंड विभाजित, तो वहाँ के अच्छे नेताओं में गिनती होने लगे, अध्यक्ष जो भी बनाए गए। और अभी लेटेस्ट ये है कि एक पूर्व बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष थे, तो उनको राज्यसभा का टिकट नहीं मिल रहा था, तो यहाँ पे आए, 5 इतवार तक आए, तो 5वें इतवार को उनका टिकट क्लियर हुआ और राज्यसभा सदस्य चुन के गए। अच्छा, आपका कोई व्यक्तिगत अनुभव रहा हो मंदिर के साथ, कभी आपने महसूस किया हो कोई? ये व्यक्तिगत अनुभव ये है कि जब हमारे गुरुजी महाराज थे, इनकी उंगली पकड़ के हम लोग चलना सीखते थे, और इन्हीं की देख में हम लोग यहाँ बैठे रहते थे। जी, आपका बाल्यकाल यहीं पे गुजरा? हाँ, गुजरा है। तो अंदर की बात बता रहा हूँ, जो चीज़ भी इच्छाएं है करती थी खाने के लिए या कुछ करने के लिए, तो आप रूपी मंदिर में वो चीज़ चढ़ती जरूर थी, वो चढ़ती थी और हम लोगों को मिलता था। और पूरा बचपना और पूरा खेल कूद नहीं गुजरा है, और नीक बाबा साहब के चरणों में है। और जो कहे कि खाना है तो ही आ जाता है। हाँ, और अब अपनी ही घटना बता रहा हूँ। जी जी, आप बोलिए। मैं हाई स्कूल पास नहीं हो पा रहा था, अब 90-91 की बात है, हाई स्कूल पास नहीं हो पा रहा था। और जब से मंदिर में आना शुरू हुआ, तो हाई स्कूल भी पास हुआ, और उसके बाद इंटर में हमारा एडमिशन क्रिश्चियन कॉलेज में नहीं हो रहा था, तो बाबा साहब की कृपा से एडमिशन भी हुआ। बाबा साथ दिए, और हर दुख में, ये सोच लीजिए कि भगवान की तो साथ में यहाँ पे बैठा हूँ, जब भी अनुभव करता हूँ, कभी जब भी मुसीबत में पड़ता हूँ,
तो ऐसा लगता है बाबा हमारे साथ में उस मुसीबत से काट के निकाल के लेकर आते अभी हैं। घर के गार्जियन की तरह हमेशा गार्जियन अभी 16 तारीख सोचा नहीं था ऐसा भव्य होगा। इतना बढ़िया हुआ कि पहली बार इतना माने कि बैलून 4000 से ज्यादा बैलून सब लगे, बैलून का श्रृंगार गाना हुआ, श्रृंगार, फूलों का श्रृंगार हुआ, लाइट का श्रृंगार संस्कृत हुआ, कार्यक्रम हुआ, पूरे क्षेत्र हवन का माने हवन हुआ, फिर भंडारे हुए, पूरे क्षेत्र के जनता उनका बहुत ही 50-60 तो केक कटे हैं। महान रूप में बाबा साहब माता जी मंदिर की पूजा के विषय में सुबह से क्या 5 बजे मंदिर खुल जाता है, पंडित जी हमारे फिर पूजा वूजा करते हैं। और 8 माने कि इतवार की 8 बजे की माने महाआरती होती है, तब उसमें हाँ शाम को 8 बजे तो हम करते, बाकी दिन सुबह मंदिर 5 से कितने बजे तक खुला रहता है? 5 से 1 बजे माने शयन हो जाता, फिर 4 दोपहर बजे में 5 से 1 बजे दोपहर में, और फिर 4 बजे से 10 बजे तक, रात में 10 बजे, और और संडे को 12 बजे तक। 12 बजे। तो आपसे एक प्रार्थना करूंगा कि हमें जो है दर्शन कराइए माता जी। हाँ चलिए आपको भैरव बाबा दर्शन भी कराते हैं अपने बाबा का। ये हमारे गुरुजी महाराज हैं, शाम किशोर गिरी नाम है इनका। बाबा की शाम किशोर गिरी महाराज के द्वारा प्रज्वलित की गई अखंड ज्योति है, करीब 95 से लेकर अब तक लगातार चल रही है। कर धर ऊपर भूत प्रेत जो भी हो सब बाबा काटते हैं, कर किया धरा जो भी है सब बाबा यहाँ वहाँ से रोते हुए आए लोग यहाँ, तो बाबा से अर्जी लगाई, यहाँ बोलते कि चलो ठीक है ठीक हो जाएगा। दूसरे दिन लोग लेकर के आए, अभी आ रहे हैं जो लोग यहाँ ला के परिक्रमा करा पूरी तरह बाबा की कृपा से। बाबा जीवन दान देने का सिर्फ भैरव जी का ही अधिकार है। बोल भैरव बाबा की जय। बहुत लोगों के अनुभव है यहाँ पे, बस बाबा की कृपा जिसके ऊपर हो जाएगी बस वो आरे नहरे उसके हो जाएंगे, बस ये मैं जानता हूँ। अनुरोध है कि इनके चैनल के लाइक कीजिए और बाबा का आशीर्वाद कृपा दम सदा बनी रहे, सदा सदा बनी रहे। बाबा का ये मंदिर 400 वर्ष पुराना है और ये शंकर जी के अवतार 9वें अवतार माने जाते हैं। और यहाँ आने वाले सबका बिगड़ी ये पार करते हैं। इनकी इतनी लोगों को इनके प्रति इतनी श्रद्धा है कि शनिवार और संडे को 4 मुखी दीपक जलाना पड़ता है, जिससे उनकी मनोकामना पूरी होती है। यहाँ पे ऐसी मानता है कि कथक सम्राट लक्ष्मण महाराज, बिरजू महाराज यहाँ पे रात में आकर अभ्यास करते थे, और अभ्यास के समय ऐसा लगता था कि बाबा भैरव नाथ यहाँ उपस्थित हैं, और उनकी महिमा ऐसी होती थी बाबा साहब की कि बिरजू महाराज और लक्ष्मण महाराज जो चीनी के शुगर के बताशे होते थे उस पर डांस करते थे, और वो बतासा टूटता नहीं था। तलवार की धार पे डांस करते थे, उनको पैर कटते नहीं थे। ऐसे मानता है, बाबा साहब का आशीर्वाद था, और आज भी उनके परिवार और उनके वंशजों पे आशीर्वाद है। वो जब भी लखनऊ में आते हैं, कोई प्रोग्राम करते हैं, पहले बाबा साहब की ड्योढ़ी पे आते हैं, माथा टेकते हैं, उनका आशीर्वाद लेते हैं, फिर जाकर कोई ना कोई प्रोग्राम करते हैं। आज भी घुंघरू की रात के नाम से दुकान यहाँ पर बने, आज घुंघरू पूजा आज भी होती है। साल में एक बार प्रोग्राम होता है उनका, मेले के दिन, और जो घुंघरू की रात कहलाती है, जो पूरे हिंदुस्तान के अंदर प्रसिद्ध है, और देश के कोने कोने से जो भी कलाकार आते हैं अपना यहाँ प्रदर्शन करके अपने आप को
भव्य आस्था प्रकट करते हैं। आस्था प्रकट करते हैं और भव्य प्रोग्राम लोगों को सामने प्रस्तुत करते हैं। दोस्तों 8 बजने वाले हैं और जैसा कि आप आवाज़ सुन रहे होंगे, हम लोग मंदिर प्रांगण के अंदर आ चुके हैं और बस आरती कुछ ही क्षणों में आरती शुरू होने वाली है। आइए हमारे साथ, आपको भव्य दर्शन करवाते हैं। हाँ, मैं एस चौधरी। मैं कुछ समय से यहाँ आता हूँ बाबा के वहाँ, और मुझे कुछ कष्ट था, वो कष्ट का निवारण हुआ हमारे, और मैं धीरे धीरे मैं इनसे जुड़ता चला गया और मैं नियमित ही रोज़ आता हूँ यहाँ पर। लगभग कितने वर्ष से आ रहे हैं आप? काफ़ी समय से आ रहा हूँ। तो बाबा से जुड़ा कोई संस्कार अनुभव रहा? अनुभव यही है कि इन कुछ चीज़ें, जैसा कि मैं सोचता हूँ कि मुझे ऐसा मेरे साथ हुआ है और ये अगर हो जाए बाबा तो बड़ा अच्छा होगा, तो वो मैं उसमें सफलता प्राप्त कर लेता हूँ।
तो दोस्तों, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा? अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो में कोई कमी हो या आपका कोई सुझाव हो तो कमेंट के माध्यम से आप हमें सूचित करें ताकि हम अपने अगले वीडियो में उसको समाहित कर सकें। थैंक यू।